Good evening, everyone. I'm Nida Fatima, a student. Good evening, everyone. I am Nida Fatima, a student of University School of Mass Communication and a member of Film and Photography Society. I'm the anchor for today's debate. Guru Gobind Singh Indraprastha University is a state university located in Delhi, India. It was established in 1998 as a teaching cum affiliated university. It runs more than 100 courses of study as diverse as engineering, technology, medicine, law, and few more. There are more than 120 colleges affiliated to it. Film and Photography Society of Guru Gobind Singh Indraprastha University comes under Directorate of Student Welfare. The society comprises curious students interested in film and photography. To make it more informative and entertaining, FPS organizes several workshops, film screening, photo walks, exhibition, quiz programs, and discussions. FPS often invites several personalities from the field of photography and cinema to guide and support students to build the better understanding of the subject. First of all, a very warm welcome. Today's panel discussion is organized by Film and Photography Society of Guru Gobind Singh Indraprastha University. To celebrate 75 glorious years of independence with Azadi Ka Amrit Mahotsav, we are here in today's panel discussion. Our topic for today is Independent India, a photographer's perspective. We have with us a few renowned names from the world of photography. Mr. Sunil Umrao sir is a first panelist who is a freelance photographer and a filmmaker. He is a faculty member in Allahabad University. Our next panelist is Mr. Kamal Narang sir, who is a chief photographer in the Hindu business line. Welcome, sir. We are highly grateful for your auspicious presence. Our moderator for today is Javed Asgar sir, who is a freelance photographer, filmmaker, and teacher. He is also a visiting faculty in AJK MCRC Jamia. Thank you, sir. You may take it forward from here. Pleasure. So it's me. So welcome the distinguished guest. उमराव साहब और नारंग साहब. तो शुरू करते हैं. एज दे सजेस्ट द सब्जेक्ट और द टॉपिक बेसिकली द इंडिया द प्रेजेंट डे इंडिया बेसिकली इफ आई एम करेक्ट. तो उमराव साहब सिंस वी बोथ आर इन टू फोटोग्राफी बेसिकली एज पैशन वो पढ़ाते हैं तो अलाहाबाद से शुरू करते हैं जहाँ से कुंभ का ताल्लुक है. इलाहाबाद से बहुत जब इलाहाबाद का जिक्र होता है तो बहुत सारी चीज़ जहन में आती हैं बेसिकली जैसे कुंभ का जो मेला है वो शायद पहला वो है द एसोसिएशन या दैट वी रिलेटेड विद द सिटी दैट इज अदर देन ऑफ कोर्स सो मेनी थिंग्स अबाउट इट. कुंभ तस्वीरों के जरिए हम सब ने देखा है बेसिकली शूट भी किया है मैंने इत्तेफाक से नहीं किया कभी. कुंभ जिस तरह तस्वीरों में दिखाई देता है और जिस तरह हकीकत में आप उसको देखते हैं एज एन इंडिविजुअल बेसिकली उसके बाद फिर उसे कैप्चर करते हैं उसके बीच में जो गैप है वो बताइए आपकी आंख से लेकर और आपकी तस्वीर तक तो वो जो एक मुख्तसर सा सफर है वो कैसा. जस्ट टू पुट इट इन शॉर्ट कोई भी पिलग्रिमेज जो होती है जी इट इज अ एक्सपीरियंस एंड पीपल गो टू एक्सपीरियंसेस. सो क्या होता है कि इंस्टेड ऑफ कैरिंग फोटोग्राफ फ्रॉम देयर यू कैरी द एक्सपीरियंस ऑफ इट. सो मोस्ट पीपल आर नॉट डॉक्यूमेंटिंग द
photographic element. Now, after coming of mobiles and all, you see a lot of clicking of photographs of everybody's clicking their images in the comb and everything. But earlier, they were carrying the experiences. The photograph jo lene wale the, wo total professionals the. So maybe from press photographers, amateurs, and other things. And since photography was very limited because of feel and cost and everything, so it was very different. So the way the kumbh has been approached by different photographers over the period of time has been very different. And what we see of kumbh, in especially in the print media or you see on net and other things and all that, it's quite different from what we actually basically experience it there in that way, you know. Because what happens is, definitely the kumbh has more fascination for Western eye in terms of photographic elements. And most of the sponsorship comes from Western photographers, press agencies, and Indians also. And since of late, the Indian photographic agencies have become a little weaker. So you have more press releases and photographs from Reuters or AFP or AP or something like that. So most of the photographs are picked up from there. So they have their brief from their own bureaus. And they have a very Western look at kumbh, you know, which is quite interesting in terms of it. Why? Because they have some like Naga the ritual, you know, and maybe the vastness of size, you know, all what a foreign gaze is about, you know, maybe turbans, color schemes. It's just what we call in traditional photography, tight and bright, you know, something, you know, excites that thing and all, which essentially is not what is kumbh is about. I'll tell you a very good example. I have videos of it. I don't know, someday if they give me opportunity, I'll show you, where after bathing, Nagas perform for the camera, you know, and when they perform to the camera, and there are many cameramen. So I've taken all the cameramen clicking, you know, and then there's a foreigner, there's a woman, there's white skin and red skin. And you see the how the Nagas perform for different people in different ways. You know? What posture they give and how they get the click and what type of clicks, you know. So they're performing for that, you know, because they know that if we get published in this way, we are going to get that way. You know? So it's not very neutral in terms of, you know, it's very marketing type of stuff is there. Very few people who naturally documented in that way, you know. Otherwise, you see a very good image of, you know, tight and bright in, on a page. Next day, you go, you want to click on the images like that only, or something like that, you know, esoteric Nagas with life and this, with Jaluz, Hathi, and that all, it's cornered down to that, you know. But majority of the kumbh, मेरे हिसाब से मुराव साहब उसमें इसलिए कोई बुराई नहीं है क्योंकि अब जब से 20 साल से फोटोग्राफी पॉपुलर हुई है जब से डिजिटाइज हुई है तो इमेजेस सरप्लस में इमेजेस हैं चारों तरफ बेसिकली बॉम्बार्डमेंट है इमेजेस का तो उससे पहले कुंभ का पता तो होता था लोगों को लेकिन उसकी जो वाइब्रेंस है जो एनर्जी है जो उसका हुस्न है जो उसकी खूबसूरती है मूवमेंट है साइट साउंड उनको जितनी खूबसूरत इमेजेस की तरह हम इमेजेस के फॉर्म में वो हम तक पहुँच रहा है अभी तो उसमें कोई नुकसान नहीं है बेसिकली क्योंकि उससे पहले हम ये सब एक तरीके का क्या होता है कि वेस्टर्न द वे दे लुक एट अ कल्चर दे द वे दे लुक एट अ यू नो द गेज इज देयर एंड इंडियन फोटोग्राफर्स आल्सो वर्क बिकॉज़ द स्पोंसरशिप कम्स फ्रॉम दैट गेज जी सो वी After coming of social media, definitely there's lot of range of photographers. You see lot of neutral images. You see different type of images. You'll see different standardization image ka 2012 mein badla hai. 2002 ka aap dekhenge to ek hi tarike ka hai. Because real tha wahan tak 2012 tak jo 2012 mein kum hua hai aur jo 2018 mein hua hai usme range variety. I'm very happy about that. Lot of people are clicking. You get the you know oh, that is. Very much welcome. I'm only talking about when the sponsorship becomes like that. So what happens is that you lose the essence, you know, you are catering to a certain Western gaze and the predominantly that image comes. So like one question I'll just, why I say this, because what happens is it comes out to be more a religious affair, you know, totally out and out religious. But if you live that kumbh experience, it is lot of, you know, other activities also, major other activities are there. Yeah, religious is there, but there's a lot of other activities, predominantly other, most other activities
This is one part of the ritual. Another part of it that misses out because there's not much color, there's not much glamour. The bhil or naga and the others also. There are even Kabir Panthis there. There are other pravachaks. You don't see any images of that. You don't see anything of that. So I only say that with coming of camera, liberalization of, you know, with the tool being in more people's hand, it has become more liberal and natural. You know, you get more different perspectives in that thing. And Facebook has really given us, you know, the Facebook and other media and all, Twitter, wherever, Instagram, where you get images of different social media nature. Has given it impetus basically. It's given us much more variety, you know, and the camera basically the camera has given us more. The access of camera has given us more. Agla sawal more camera is there, the more images are there, more diversity is there. So I think the diversity has broken, you know, the EDM is now in a different thing, and the cultural component has entirely become different, you know. Then earlier it was, which was very standardized and मेरा अगला सवाल नारंग साहब से. नारंग साहब, एज ए विजुअल आर्टिस्ट, एज ए फोटो जर्नलिस्ट, आप भी जरूर गए होंगे जी जी कुंभ जी. हम और आप बेसिकली, मतलब दिल्ली वाला बेसिकली, या कहीं और से भी हिंदुस्तान से अगर कोई जाए शूट करने या कवर करने, तो हमारा नजरिया जो है जी वो थोड़ा सा आउटसाइडर वाला होगा बेसिकली, फॉर द सिटी और सिटी का हमारे लिए बेसिकली. उमराव साहब को एक एडवांटेज है, ही नोज द सिटी इनसाइड आउट, और इनको कुंभ के अंदर का भी तमाम एक्टिविटीज क्योंकि वो सब पता होगा इनको. तो आप वो बहुत सारी चीजें जो उसमें शिफ्ट आया है बेसिकली, मतलब कि जैसे वो नागा साधु वो पोज करते हैं, इट हैज बिकम ए रिचुअल बेसिकली, है ना, फोटोग्राफिक रिचुअल, आई मीन इन सर्टेन सेंस. तो आपका क्या एक्सपीरियंस है, आप गए होंगे, आपने शूट किया होगा, कोई खास ऐसी इंसिडेंट हो बताइए. मैं इनसे सहमत हूँ कि व्हाट दे सेइंग कि कुंभ में नागा साधु एंड अदर्स, एज आई एम बिजनेस फोटोग्राफर, इफ आई गो देयर इज अ लॉट ऑफ बिजनेस, नॉट लैक्स ऑफ रुपीस, क्रोर्स ऑफ बिजनेस, इट्स अ टोटली इकोनॉमिकल फेयर. 90% ऑल द व्हिच कंपनी यू से वर्ल्ड का वो वहां नहीं होता. लास्ट एंड ही वाज सेइंग फॉर द डिजिटलाइजेशन के बाद वो थोड़ा चेंज आया है, जो कवरेज करने वालों के सोच में भी चेंज आया है, एंड इवन द थिंकिंग्स जो फोटोग्राफर्स न्यूज़पेपर्स के जाते थे उसमें भी चेंजेस आया है. इन्होंने जो बात किया था कि फॉरेन एजेंसीज के फोटोग्राफर्स और वो थे, तो हम लोग एक न्यूज़पेपर इंडस्ट्री में फोटोग्राफर अंडर पेड रहे हैं, आज से नहीं है, इंडिपेंडेंस के टाइम से रहे हैं. तो वो एक बड़ा, अब चेंजेस आई हैं, कुछ न्यूज़पेपर्स से अच्छा लाए हैं, अच्छे पे के हिसाब से, अच्छे ग्रेड्स वगैरह इक्वलेंट टू एडिटर्स और प्रोफेसर के किए हैं, आई एम हैप्पी. बट लेकिन वो एक जो बोला कि वो फॉरेन एजेंसीज और वो लोग लग जाते थे, तो दैट्स वन ऑफ द रीजन कि वो ज़्यादा करते थे. बाकी आप पहले लाइक 90s में कुंभ जो कवर्स किए हरिद्वार वगैरह में, और अभी मैं लास्ट इलाहाबाद गया, तो उसमें 101% चेंजेस है, कलरफुल, और ये जो प्रैक्टिस हम लोग कवर करते हैं, हमारी थॉट्स को छोड़ होती है जब विद यू गो सेकेंड टाइम थर्ड टाइम, कुछ सोच बदल जाती है. वो नागा साधु सी कुछ लोगों का रहता है प्रायोरिटी, लेकिन दैट्स डिपेंड ऑन द हाउ द न्यूज़पेपर वांट्स फ्रॉम द थिंग्स एंड हाउ यू रिप्रेजेंट द योर पिक्चर टू न्यूज़पेपर. आई थिंक दैट्स अ मेजर की हाउ यू रिप्रेजेंट दैट न्यूज़ की कैसे जाना चाहिए, उसका भी एक फोटोग्राफर्स के ऊपर बड़ा वो अहम सवाल है. फोटोग्राफी पॉपुलर तो हुई है, कमर्शियलाइज भी खूब हुई है, बहुत अच्छी बात है, लोगों की रोजी रोटी चलती है, एम्प्लॉयमेंट के चैनल्स खुलते हैं. लेकिन जो मेरा सवाल था वो दूसरे कॉन्टेक्स्ट में था कि जैसे उमराव साहब ने बताया कि जब रिचुअल हो गए, वो स्नान हो गया, सब हो गया, तो उसके बाद वो दे पोज फॉर कैमराज बेसिकली, तो इट इज मोस्टली स्टेज, तो उसमें वो जो नेचुरल एलिमेंट है बेसिकली वो फिनिश हो जाता है, कैंडिडेट है, मेरे ख्याल में वो शायद नहीं मिल पाता होगा. बिकॉज़ सॉरी, हम लोग जाते थे मॉर्निंग में 3 o'clock मॉर्निंग में हम लोग जाते थे, 2 o'clock जाके वो जगह ले लेते थे कि यहाँ से हमें नेचुरल शॉट चाहिए, कि सनराइज होते ही उनको गंगा में जब जाते हैं, तो एक जो पुराने सीनियर से सीखा या खुद को मालूम पड़ता था एक दो बड़े के एक्सपीरियंस से, That's the things. Now, वो जो स्टेज वाला डिजिटलाइजेशन और जो बड़ा है उससे प्लस माइनस दोनों ही चीजें हैं. Sometimes we also get a good shots also at candid pictures में. Sometimes we also get those good shots.
उमराव साहब मेरी तरह आपने और नारंग साहब की तरह पॉसिबली आपने भी फिल्म पे ही शुरू किया होगा, फोटोग्राफी का जो शौक होगा, है ना? जी जी जी। तो उमराव साहब ये बताइए कि फिल्म चूंकि मुश्किल होती थी, वो दौर महंगा होता था, कैमरे भी कम थे, हर आदमी फोटोग्राफी नहीं करता था बेसिकली, शौक के लिए तो बिल्कुल नहीं कर पाते थे क्योंकि वो महंगी होती थी, मुश्किल भी होती थी। अब हर आदमी चाहे वो एक DSLR लेके, चाहे वो छोटा सा हो या पॉइंट पॉइंट एंड शूट लेके या मोबाइल लेके, एवरीबडी इज नाउ ए फोटोग्राफर बेसिकली, है ना? मतलब वो डिजिटाइजेशन से इतना फर्क तो आया है, तो उससे वो जो उसमें और कुंभ में बेसिकली कोई कोरिलेशन है? मेरे ख्याल में साधुओं के अलावा बाकी हर आदमी जो है वहाँ फोटोग्राफर है जी, जिसके फोन है, जिसके फोन है सर वो फोटोग्राफर है, वो है सर फोन, और थोड़ा उसके पास अगर अच्छी क्वालिटी का फोन है या थोड़ा वो है तो वो तो अच्छा फोटोग्राफर है। लाइक हमारे जो MP मेगापिक्सल्स हैं, दैट्स आर लेस देन व्हाट द नाउ फोन आर दे गिविंग गिविंग अस 100 क्वालिटी वाइज भी दैट्स समथिंग बहुत इंप्रूव्ड क्वालिटी है ऑफ कोर्स। इसमें फोन इज हैव टू से वन थिंग दैट जो परफॉर्मेंस होता है कैमरा के लिए भी परफॉर्मेंस होता है, एंड ऑलवेज रिमेंबर दैट your subject also is aware that how he has to perform to your camera, because publicity is, it's all packaging and marketing, you know, and lot of babas who literally want themselves on the front page or want themselves into performances and others, so bada careful rehna padta hai ki is he performing to your camera or you're getting a natural pose of it. And so, as I said, then you have to take your discretion what you have to click or not to click. जो वेस्टर्न गेज होता है और जो उसका होता है उसको तो अलग चटपटा चीज स्ट्रॉन्ग कलर्स एंगल्स ये वो चलता है, पर कहीं कहीं हमको हमारी संस्कृति है तो हमको थोड़ा सा अपने को सेल्फ एडिट करना पड़ता है कि दिस ठीक है यार कबूतर रख के बाबा के सिर पे दैट्स नॉट माय टेक ऑन इट यू नो यू हैविंग आफ्टर 12 इयर्स यू डोंट वांट दैट तो होता है ऐसे में मुझे लगता है कि कुछ आपको कई लोगों ने बताया कि अक्सर वो लोग साधु मना करते हैं फोटो खिंचवाने से और या पैसे मांगते हैं। That's always, always, that's everywhere, sir. Not only sadhus, it's most of the people also. अगर आप गरीब आदमी की फोटो भी ले रहे हैं तो वो कहेगा भैया पैसा दे दो। अच्छा जहाँ टूरिस्ट प्लेसेस हैं लाइक बनारस है जयपुर है देयर आल्सो पीपल आस्क सो इट्स डेफिनेटली देयर इन पीपल इन नीड their only patronage comes from donation or something so they ask it's natural but presumably hum bhi mante hain ki sadhu log sannyas le chuke hain aur they are not worldly oriented so they should not be asked mera maqsad wahi tha but definitely unka tantra hai to agar agar koi akhada bhi dekhoge to bada tantra hai usme 5000 logon ka khana khilana manage karna kaun chehra mohra unki badi ek logistics hai kaise ikattha hota hai bade bade photographers I will not name who have done good work on documentation of Nagas, wo unko 10 bori anaj, 2 bori chini, itte canister tel, they give them and then get access. Aisa koi nahi hai ki it is very rare. Because unko tantra bhi chalana hai. Utne log aaye hain to kaise khilayenge aap isi akhada ke upar. It's very natural, nothing. So religion does not only run by just that thing. Uska utna tantra hai, chalane ke liye, and everybody, you know, to access किनको मिलता है लाइक आई शूट आई डोंट टेक एनी प्रेस कार्ड आई डोंट हैव एनी प्रेस कार्ड नेवर आई हैव इन लाइफ यूज्ड एनी प्रेस कार्ड इन दैट आई हैव टोटल एक्सेस टू माय संगम आई गो आई एम अ वेरी रेगुलर गाय टू गोइंग टू संगम एंड क्लिकिंग एवरी टाइम एंड पोस्टिंग बट ड्यूरिंग कुंभ आई हैव नो एक्सेस आई एम डिनाइड एक्सेस एवरीवेयर ऑल बाहर की पुलिस आती है और रोकती है आपको कहीं और साधु लोग भी नहीं हमको बात करते हमसे हम ही बेगाने हो जाते हैं so it's natural because they are come they are foreigners they are you know, smart they dollar pound go to go and they expect from us also so if you are giving money and clicking then wo hota hai ki in old school use it is said it is wrong you know it said that you cannot give money especially in photojournalism you cannot give money and click photographs they say that. interesting
इंसिडेंट सुनाइए, इंटरेस्टिंग के दौरान आप गए हो हर इंटरेस्टिंग बना के कैमरा लेके कुंभ खत्म हो रहा था एंड आई हैड गॉन टू क्लिक यू नो एंड देयर वर सम नागास जो कुछ रह गए थे तो आई वाज क्लिकिंग देम फ्रॉम डिस्टेंस आई वाज नॉट गोइंग देम क्रॉसिंग द स्पेस एंड दे वर इन पब्लिक स्पेस एंड आई वाज क्लिकिंग एंड देयर वर सम फॉरेनर्स लेडी सिटिंग एंड देयर वर यू नो नेगोशिएटिंग जो नागास होते हैं लोअर एंड वाले नॉट द हायर वंस तो दे लास्ट में बचे हुए थे एंड they asked money I said I don't give money I'm just clicking from distance so he became very abusive itna abusive ho gaya ki mujhe I had to phone up to the akhara jo unke yahan thanedar kehlate hain who's the in charge of the law and order of that thana and I called him up he had to come down and speak to him because I got so angry during the kum fir mera anger burst ho gaya main kya FIR likhaunga main iske he cannot abuse so sometime even that you know to show their anger they sometimes you know it becomes very very uncomfortable but not all nagas do it but some definitely do it and they become abusive they can you know and Indians who don't give much money and we are not that way so we are not very welcome and then definitely in western countries it's right to privacy you cannot click because without asking but then these are public spaces kahin kahin par galtiyan kitne logon se puchenge click karne ke liye kisse permission lenge तो जो वेस्टर्न एथिक्स वाला जो परफॉर्मेंस होता है न्यूयॉर्क स्ट्रीट में कि यू हैव टू आस्क पीपल इफ यू आर क्लिकिंग अ फोटोग्राफ कुम जैसी जगहों में यू प्रिज्यूम करते हैं कि यू हैव कम टू सिट आउट हियर सो यू आर कमिंग फॉर पब्लिक डिस्प्ले और पब्लिक परफॉर्मेंस सो होता है बट दे आर वेरी एट टाइम्स वेरी वेरी अब्यूसिव वेरी वेरी अब्यूसिव दे कैन गेट डाउन टू वेरी बैड दौड़ा भी ले सकते हैं अपना भाला तरफ बिकॉज दे आर उनकी कोई वो नहीं है तो आपको बच के रहना पड़ता है आपको अपना अलवाद से दिल्ली की तरफ चलते हैं जहाँ गहमा गमी है गर्मी है सियासत है सियासी माहौल है नारंग साहब पार्लियामेंट शूट करते हैं जी जी अपने करियर में एज ए फोटो जर्नलिस्ट आप बहुत दिन से मेरे ख्याल में पार्लियामेंट आपकी बीट रही है जी जी पिछले कुछ सालों में या 20 सालों में या 15 सालों में कुछ फर्क आया है बेसिकली प्रोटोकॉल्स में इसमें सिक्योरिटी के मेजर्स को लेके मैं एक इंसिडेंट बताता हूँ जब वाजपेयी जी फर्स्ट टाइम गवर्नमेंट बना था 12 डेज वाला जी। तो वापस वो उनको जाना था रेजिग्नेशन देने के लिए तो लेकिन जब वो आ रहे थे तो उनका टाइमिंग जो हमें बताया गया था उनके पीआर टीम की द्वारा एक उनका इंटरनल पीआर होता है एक दूसरा भी होता है बाकी पीएम के उस समय इतना हम लोग बहुत क्लोज जा सकते थे दैट टाइम के उस बिल्कुल 4 फीट 5 फीट पे अभी भी जा सकते हैं समटाइम्स मौका मिलता है लेकिन उस समय बिल्कुल पास जा सकते थे तो कुछ लोगों का पिक्चर मिस हो गया एक तो उन लोगों ने हम लोगों ने रिक्वेस्ट किया कि राजमाता जो हैं थी उस समय कि हम लोगों का पिक्चर मिस हो गया है तो हमें तो वाजपेयी जी दोबारा आए उसमें दोबारा उस स्टेज से उतर के आए 4 नंबर गेट जिससे चार के बाद जो पीएम का गेट है उससे उतर के आए और दोबारा उन्होंने फोटोग्राफर्स को पोज किया कि हाँ तुम लोग मेरी वजह से मैं जल्दी आ गया आप लोग लेट आए आप टाइम पे आए मैं जल्दी आ गया तो दैट्स एक अच्छा एक्सपीरियंस और एक अच्छा प्यार भी बना रहता था प्यार था उनके साथ तो बाकी और भी बहुत एक्सपीरियंस है लेकिन ये इंसिडेंट भूल नहीं सकते हम कि एक प्रधानमंत्री आपके लिए कुछ फोटोग्राफर्स चंद फोटोग्राफर्स के लिए न्यूज़ फोटोग्राफर्स के लिए स्टेज से वापस आता अपने रूम से उठ के वापस आता है और वो सबसे क्लिक करवा के फिर वापस जाता है उसका एक पिक्चर मैंने शायद अभी आपको दिखाएंगे अभी शो में तो उसमें वो टाइम देख रहे हैं कि मेरा टाइम हो गया मेरे को जाने दो लाइक कैसे हंसी मजाक में एक प्रधानमंत्री से आप कर सकते थे लेकिन अब सिक्योरिटी में बहुत चेंजेस आ गई हैं अब वो न्यू रिश्ता और न्यू पार्लियामेंट हाउस बन रहा है तो बहुत ज़्यादा स्ट्रिक्टनेस है लेकिन फिर भी स्टिल लाइक यस्टरडे पीएम मोदी का जो था सो वी क्लिक फ्रॉम द 10 फीट जब एक्सेसिबल हो सकता है तो वहाँ तक जाने देते हैं लेकिन स्टिल सिक्योरिटी का बहुत मेजर्स जो है बढ़ गए हैं जो चीज़ हम लोग एक इंसिडेंट हुई कोई ऐसी भी इंसिडेंट हुई कि जहाँ जैसे कभी कभी मतलब ये थोड़ा रिस्की काम भी होता है फोटो जर्नलिस्ट का बेसिकली बहुत सारी सिचुएशंस ऐसी होती हैं धक्का मुक्की जी कहीं कोई इस किस्म का नेगेटिव एक्सपीरियंस या जो मतलब बहुत अच्छा ना हो याद रखने में या लाइफ थ्रेटनिंग हो उस तरीके से ऐसा भी याद रख दो इंसिडेंट बता दो सर आई कवर कारगिल वार आल्सो अनफॉर्चुनेटली 21 डेज आई इन कारगिल एंड 8 डेज इन श्रीनगर का अप एंड डाउन सो अराउंड 30 डेज में वहीं था तो दो इंसिडेंट है एक जिस दिन द्रास में हम लोगों ने टाइगर हिल विन किया था उस समय उधर से जो शेलिंग हो रहा था
उस शेलिंग में उन लोगों ने, हम लोग जवान्स के बंकर्स में बैठे हुए थे, तो उन्होंने निकाल दिया कि ऑल सिविलियंस आउट। लेकिन जब हम आउट हुए तो बाहर से ऊपर से शेलिंग बहुत जबरदस्त था, द्रास बेस के ऊपर ही था। उसमें एक हमारे फोटोग्राफर था, किसी का गलती भी था, वीडियोग्राफर था, जो मोस्टली हो जाता है, उन्होंने पीटीसी करने के लिए कुछ लाइट जलती दे दिया। सो दे गॉट ए टारगेट, अपोजिशन पाकिस्तानी गॉट ए टारगेट। तो उसमें हमारे दो तीन जवान शहीद भी हुए। उसका एक मेरे को एक अजीब सा एक याद है, मतलब कि वो डर लगता है, वो उस रात को पूरी रात हम अनप्लेजेंट अनप्लेजेंट, और हम लोग सारे इधर से उधर दौड़ रहे थे, बट स्टिल वहाँ के जो लेफ्टिनेंट कर्नल और जो भी थे, दोनों ने हमको बोला कि नहीं, आप अब इस बंकर में लेट जाइए, थोड़ी देर तक के लिए लेट जाइए। सो दैट्स वन ऑफ द एक्सपीरियंस वन। तो ऐसे बहुत से एक्सपीरियंस है कि जब लाइफ में, एंड वन आई मिस द शॉट, अभी स्टिल अपने आप को फील करता हूँ कि जो मैंने पिक्चर क्लिक कर, एक फोटोग्राफर्स का होना चाहिए कि जो पिक्चर मिल रहा है उस पिक्चर को इमीडिएटली यू क्लिक, इफ यू फॉरगेट फॉर 2 सेकेंड दैट यू नेवर गेट दिस। दे हाँ आर डिस्ट्रीब्यूटिंग सैलरी वन टू द आर्मी जो जवान इन कारगिल रोड द्रास टू जोल जिला पास के बीच में। और मैं बोला कि अभी कुछ दूसरे फोटोग्राफर साथी भी थे, वो क्लिक ना कर ले, मैं घूम के आता हूँ। जब तक मैं घूम के आया तो उससे पैकेज जो जिनको सैलरी देना था वो दे दिया। तो वो एक मिस हुआ पिक्चर, मेरे को आज भी याद है कि ऐसा पिक्चर मिस हुआ। बाकी यादें बहुत है पंजाब की, श्रीनगर की, जब रात को 2 बजे भी श्रीनगर में हम दौड़ते थे कि पिक्चर के लिए, जहाँ टेररिस्ट थे वो उसको रात को छोड़ रहे हैं। तो दैट्स अ डिफरेंट थिंग्स, बट ये एक दो इंसिडेंट है जो बहुत याद रहते हैं कारगिल में, मिस किया और वो किया। उमराव साहब, अब आपसे बात करते हैं, ये बताइए कि अलाहाबाद कुंभ पे जैसे आपका काम है, उसके अलावा भी मतलब हिंदुस्तान भर में कहीं और कहाँ कहाँ आपने शूट किया, क्या है इस किस्म के तजुर्बात रहे, और ये डिजिटल होने के बाद से फोटोग्राफी में हाउ कंफर्टेबल और अनकंफर्टेबल यू फील? बहुत सारे लोग जो हैं वो डिजिटल कैमरे के साथ अभी भी कंफर्टेबल नहीं होते लेकिन मजबूरी है, वो सबको करना तो उसी पे है। उमराव साहब, कैन यू हेयर मी? Actually, I personally want to go to places and work on which most people are not covering, or where people don't go on trend. So because I do not in that, I don't do it for money, or I it's not my profession. मतलब वो कौन सी जगह है, वो किस किस्म का काम है जो अभी करना चाहते हैं, मतलब क्योंकि तो इतना बड़ा देश है हमारा और जाहिर है कि एज एन इंडिविजुअल आप बहुत कुछ अभी नहीं कर पाए होंगे, या बहुत सारी चीज़ें ऐसी होंगी जो करना चाह रहे होंगे, तो ऐसा बताइए इलाहाबाद से बाहर कहीं जहाँ जाने की इच्छा हो, ख्वाहिश हो। आई थिंक इट इज सिग्नल इशू। आई होप विनय कैन हेयर अस, राइट? सॉरी माय, मुझे लग रहा है आपका सिग्नल शायद उधर वो फ्रीज कर गया हाँ था थोड़ा सा वीक हो गया था, वेरी जी। सॉरी। मैं सिर्फ ये पूछना चाह रहा था, मेरा सवाल सुन पाए थे आप? हाँ जी, मैं सुन लिया था। तो आई जस्ट लाइक आई आई ट्राई टू ट्रेवल टू प्लेसेस लाइक यू नो अपने। सो लाइक वन आई डिड ऑफ बस्तर, इट वाज अ कैजुअल थिंग। आई हैड गॉन टू विजिट रायपुर एंड देन went to Bastar to visit the Dashera, and Dashera is a very one of the very cultural rich festivals of Bastar. And I casually, because I had worked in Kumbh, so I knew that in the Kumbh I had taken some portraits of people, because there's a lot of rush, and as a lay person I don't have much of access. So during the Kumbh, where the press has access and other people have access, you have to sneak in. So I try to take only close up of those people जो 12 साल इंतजार करने के बाद कुंभ में नहाते, तो उनके चेहरे में क्या एक्सप्रेशन होता है, तो what they feel like, what is the expression when they just take a dip at 3 o'clock and they come out and then what's in there. So I take a lot of close ups in the sodium light, you know, and then I got some, I can sometimes share. उसको देखते हुए मुझे वहां पर गया, तो फिर then I got an opportunity to इन द मॉर्निंग लाइट, वेरी अर्ली अक्टूबर वगैरह था, तो इतनी अच्छी लाइट थी वहां पर, मुझे कुछ क्लोजअप लेने के लिए ट्राइबल्स के मिल गए, क्योंकि दे कम फ्रॉम एडजॉइनिंग विलेजेस ड्रेस्ड अप सो वेल एंड हैप्पी एंड कॉन्फिडेंट। सो आई गॉट अनदर टाइप ऑफ इमेजेस विच वर रियली रियली ब्यूटिफुल इन टर्म्स ऑफ यू नो बींग डॉक्यूमेंट्री, यू नो टर्म्स ऑफ
लाइक वो जो ट्राइबल्स को देखकर पिटी आता है या वो होता है थोड़ा सा यू नो दया आती है, वो कुछ नहीं था. दे वर लाइक वाइब्रेंट एंड कॉन्फिडेंट एंड हैप्पी यू नो एंड इन द बेस्ट. तो वो एक पूरी सीरीज करी एंड आई गॉट अबाउट 146 पोर्ट्रेट क्या कहते हैं क्लोजअप्स ऑफ दैट एंड व्हिच आई शेयर्ड ऑन फेसबुक. सो आफ्टर दैट ओनली विजय गॉट इन टच विद मी, ही लाइक दैट सीरीज. तो उस पे मुझे so I keep doing these type of works when I travel in terms of editing. So I do it and I document Sangam a lot. Sangam means off Kumbh, not Kumbhwala. बाकी दिन संगम कैसे रहता है? मेरा मानना है कि हर जगह बहुत सुंदर होती है, केवल देखने की नजरिया होती है. So like if I go and see sunsets in Goa, I say it's very beautiful. But I realize that in my Sangam they are better sunsets, as good as sunsets in Goa as they are in Sangam. But here the photographers are not ready to document. They are not ready to look at it. क्योंकि हमारे लिए कहीं पर डाल दिया गया है गोवा का सनसेट इज बेटर. सो टू गेट दैट प्लेजर वी नीड टू ट्रेवल देयर. सो वी आर नॉट पीपल आर नॉट स्पेंडिंग टाइम इन संगम. इफ यू स्पेंड लॉट ऑफ टाइम इन संगम यू विल गेट एज ब्यूटीफुल शॉट्स एज यू गेट इन गोवा, रादर मोर ब्यूटीफुल शॉट्स ऑफ सनसेट्स एंड अदर थिंग. तो माय इज वेरी कैजुअल टाइप ऑफ यू नो हैप्पी गो लकी टाइप ऑफ, बिकॉज आई अर्न अ सैलरी फ्रॉम यूनिवर्सिटी. सो आई हैव द फ्रीडम ऑफ यू नो आई टेक दैट फ्रीडम. सो इवन कुंभ ऑल्सो व्हेन आई क्लिक आई एम नॉट वेरी प्रेशर्ड बाय द what AP is doing or their photographers are doing, they have got this type of shot, so I have to also take that. I am not that bad pressure. So I just take the normal thing, very simple thing, and then try to, you know, document it. So uska ek apna ek alag style ban jata hai. So sometime after 10 years or 7 years, then you realize that it is, you are comfortable with that type of photography and people are appreciating it, so you start doing it. It takes time, but then fine. Lagta hai, paisa to lagta hai, you have to buy new cameras, sometimes you change up things. वो लगता है कि ये अभी you have shifted completely to digital photography? Yes, I am totally into completely. यहाँ उसमें आसानियाँ हैं बहुत सारी, बहुत मतलब advantages. Expensive भी था सर, और इलाहाबाद जैसी जगह पे if you are not selling a photograph then it's very difficult to sustain yourself. It's so regular, you know, having professional equipment and so and if you are upgrading from 5D to what you call Fuji X-T3 or 4, whatever as times mirrorless camera, it takes money, tons of money. So and I since I hold sometimes exhibitions and all, exhibitions se bhi paisa nahi nikalta jyada, sale prints ka jyada hota nahi hai, just jama kharch barabar aur kaam ghar se chala jata hai. So it's not a very good experience. So it's photographers like, have always been like hard pressed for money, matlab chahe wo professional independent professionals ho किसी ऑर्गेनाइजेशन के साथ. अब आके थोड़ा सा सीन बेहतर हुआ है, जैसे नारंग साहब बता रहे थे भी कि जो ग्रेट्स हैं फोटोग्राफर्स के वो थोड़ा बेहतर हुए हैं, बेहतर सैलरी हुई है, पार्क्स वगैरह भी मिलने लगे हैं. लेकिन बाय एंड लार्ज पहले, अब से 20 साल पहले तो मतलब कोई इतना एनकरेजिंग था ही नहीं, मतलब प्रोफेशन को ही बुरा मानते थे कि फोटोग्राफी करने जा रहे हैं. हाँ, आज भी हिंदी अखबारों में फोटोग्राफर्स की स्थिति बहुत खराब है सर. They are one people who are paid, even they are not put on salary, they are not put on roll. और पांच गुना मेहनत होता है, एक पांच रिपोर्टर पर एक फोटोग्राफर, और पांच जगह के इवेंट कवर करने जाता है, इतना भागता है. I've seen them slog like anything, and packets, pay packages and promotions. They don't have proper promotions in Hindi newspapers. And very few, one of my friend is there, Prabhat, who was editor, he gave some promotions to a lot of people in Amar Ujala and got them to upper level, you know. Otherwise, बाकी बहुत सारे अखबारों में अगर वो हट गए तो फिर वैसे के वैसे ही यूज करते हैं. इट्स वेरी पैथेटिक इन टर्म्स ऑफ इट एंड समबडी नीड्स टू वर्क ऑन दैट डायरेक्शन ऑफ इन द रीजनल. एंड रीजनल प्रेस अर्न्स लॉट ऑफ मनी, दे पे लॉट ऑफ मनी टू अदर पीपल, बट दे डोंट पे सो वेल टू द फोटोग्राफर्स इन टर्म्स ऑफ फोटोग्राफर्स. हमेशा से लोली एक स्टैंडर्ड रहा है उनको, सर शुरू से रहा है, नॉट नाउ आफ्टर इंडिपेंडेंट. हां, हमेशा से रहा, इवन फॉर द बायलाइन एंड अदर थिंग्स यू हैव टू फाइट. एंड 61 में लाइक किशोर पारिक हिंदुस्तान टाइम्स के फोटो चीफ फोटोग्राफर बने थे, देन ही फाइट, इवन आई फाइट समटाइम्स इन माय ऑर्गेनाइजेशन, इवन सेम सब कुछ वो थोड़ा करना पड़ता है. लेकिन रीजनल पेपर्स में बहुत ज्यादा प्रॉब्लम है, उनको बहुत ज्यादा सैलरी स्ट्रक्चर तो बहुत ही कम है, नॉट इंग्लिश में थोड़ा बेटर है, लेकिन एजेंसी फोटोग्राफर्स आर बेटर. लेकिन आफ्टर कोविड एंड अदर्स दे बाकी जो बचा कुचा था वो कोविड के टाइम से थोड़ा और प्रॉब्लम में आ गए हैं फोटोग्राफर्स. एंड दे ओवरबर्डन देयर वर्क आवर्स, आई थिंक सो समबडी हैज टू वर्क फॉर दैट. दे आर लाइक
दस बीस स्टोरी में कवर करना है, स्कूटर लेके एक शहर से, एंड द रिपोर्टर अपने कमरे में बैठ के आया भैया खबर बता दो, लिख टाइप कर देता है, दैट्स नॉट डन। लेकिन आप वो अभी हालात चेंज होने में बहुत टाइम लगेगा, आई थिंक सो, इट्स टेक लॉट्स टाइम। कोई आवाज उठाएगा तो होगा, बोला जाएगा, लड़ा जाएगा। नहीं आवाज, मेरा ख्याल ये है कि हम जो आप लोगों का वर्क बेसिक, चूंकि अभी हमें पब्लिक डोमेन में जाना था, उस तरीके से जैसे बहुत सारे लोग होंगे और सवाल पूछेंगे, जी जी, काम भी दिखाना था। विनय, आई एम ट्राइंग टू कॉल विनय, कैन यू हियर मी? Yes, Javed sir, I can see you. And but can you hear me also, right? Yes, I can hear you. Yes, sir. But are we going in the right direction or basically? Of course, of course. And if photographers want, they can. We would like to see their work actually. वही था हम तो हम one we'll, by one. जैसे राव साहब से पहले मैं कहूँगा कुछ घूम की images दिखाएं. जी जी, और कमल साहब की मैं करूंगा, जब कमल साहब की बारी आएगी तो मुझे बता दीजिए, मैं शेयर पहले कमल सर से दिखा लीजिए सर, दे आर वर्किंग प्रोफेशनल। नो नो इशू, आई हैव नो प्रॉब्लम, पहले आप कीजिए एक ही बात, सीनियर टू मी, योर डिस्क्रिशन जो भी, मतलब आई हैव नो प्रॉब्लम, आई हैव नो इशू, सर कमल साहब से, ये कोई फिल्म के क्रेडिट नहीं है कि अमिताभ बच्चन का नाम पहले आएगा इसमें, नो इशू सर, हम लोग सब इक्वल फुटिंग पे हैं आगे पीछे। कमल सर, तो एक मिनट, आई एम जस्ट शेयरिंग द स्क्रीन फ्रॉम हियर। हाँ, तो उमराव साहब दिल्ली पे कुछ एग्जिबिट किया कभी आपने अपना काम? नहीं सर, मैंने भोपाल में किया है, लखनऊ में किया है, जैन में। दिल्ली लाइए तशरीफ, दिल्ली करिए, साहित्य अकेडमी की लाइब्रेरी, उसमें गैलरी में। सो यू कैन नाउ सी द स्क्रीन। कैन आई डिस्क्राइब द थिंग्स? यस सर, आई विल कीप मूविंग अहेड एज यू डिस्क्राइब। जी जी, basically this is a morning scene, early morning, everybody go in a market, and this is a wholesale market of the Delhi Khari Bawli. So people go morning, but they never seen ki how they people they go for the shaving, and local jo workers hai unka bhi kya hal hai. So that was at that time in the morning, it's a feature type pictures ki how they shaved in the that payments, so there they sleep, and I send you very slow some pictures, not much. तो ये नारायण साहब, ये वो जो आपने तस्वीरें शेयर की हैं विनय साहब के साथ, वो ज़्यादातर पब्लिश्ड वर्क है ना आपका, या पर्सनल कलेक्शन थे? पब्लिश्ड वर्क है सर, आई ऑलवेज गिव सर, आई गिव ऑलवेज पब्लिश्ड। जी जी जी, आई प्रेफर मोर देन द पब्लिश्ड, बिकॉज़ दिस इज द वन मोमेंट, वेरी लॉन्ग मोमेंट, इट्स 1996 का है, वाजपेयी जी विद बेसिकली आई विद द बिजनेस पेपर, सो एक मोमेंट कैच करना और उस मोमेंट को प्रॉपर टाइम पे क्लिक होना आपका, दैट्स फॉर माय यंग यू देख भी रहे हैं, सुन रहे हैं, उनके लिए भी कि कौन सा मोमेंट आपने क्लिक किया, उसको कैसा कितना वो चाहिए आपको, कंपोजिशन क्या चाहिए, इसके लिए ये पिक्चर मैंने रखा था कि मूड और सब कुछ एक ही में ही उनका शो का। इसमें जो मैंने जो खास बात महसूस की इसमें ये है कि मतलब आई हैव नेवर सीन वाजपेयी laughing like that basically, ये तो खामोश रहा करते, मतलब बहुत जैसे जेंटल सोल कहते हैं ना, उस तरह से धीरे बोलना, उस तरह से मुस्कुराते थे बस, हंसते इतना नहीं थे, मतलब तो इसमें तो बहुत डिफरेंट मतलब उनका वो बना हुआ है। सर एक इंटरप्ट कर रहा हूँ बीच में, इनके साथ जो है एक साइड राहुल बजाज है, बजाज के अब चेयरमैन हो गए, इस तरह जी आउट ऑफ फोकस जो थोड़ा, बट सब्जेक्ट मेन वाजपेयी ही थे हमारे, उस बारे में। And then other end is Rajiv Kohl. He's also a big businessman. That time he was a incoming president of CII. अच्छा। मतलब I'm in the business, so I have to think also that also, not only politically, but political man in the business also. Yeah, that's my thing. This again, मतलब Punjab roads improvements of. Agriculture or whatever you can use want to. Basically, मतलब बड़े आराम से वो
इंडिकेट्स और इट कोनोट्स विद द डेवलपमेंट थीम बेसिकली मतलब उस तरीके से बड़े आराम से एग्रीरियन डेवलपमेंट नेशनल पर्सपेक्टिव बेसिकली डेवलपमेंट का कई जगह फिट हो सकती है जी दिस वन इज द होंडा का रॉबर्ट है सर जब एनी केम्स रॉबर्ट स्टार्टेड 18 इयर्स बैक होंडा कंपनी केम So they came with the Robert also, the showcasing Robert. I show the two technologies, the one Japanese car and other end, this Robert also. That time लेकिन ये कार यहाँ में ख्याल में लॉन्च नहीं की हिंदुस्तान में इन्होंने नहीं नहीं किया किया सर होंडा सिटी का ही वो था किया किया जी ये सिटी तो नहीं है मगर सॉरी सर सॉरी सॉरी दे एग्जीबिट किया था ऑटो शो में ऑटो शो हाँ वही मैं कह रहा हूँ ये ऑटो शो सॉरी सॉरी मॉडल लॉन्च नहीं हुआ हिंदुस्तान में जी जी अगेन विद द हुंडई कार लॉन्च बाय शाहरुख ये ब्रांड एम्बेसडर थे इसके जी तो ये तो सब दिल्ली के होंगे ना बेसिकली दिस इज ऑटो शो इन एयरटेल के चीफ सुनील मित्तल सुनील मित्तल तो ये किस कसम ये कहाँ का शॉट है और ये मतलब ये कोर्ट को कोर्ट के अंदर प्रोड्यूस होने के लिए गए थे किसी केस के तो उस समय का सीन अच्छा दिस अगेन वन ऑफ द लॉन्च ऑफ वॉक्सवैगन फर्स्ट टाइम कम्स टू इंडिया ये क्या हैंग किया हुआ इन्होंने बिल्डिंग पे ये बिल्डिंग पे हैंग किया हुआ सर किस जगह दूसरा शॉट ये डीएलएफ सेंटर है पार्लियामेंट सीट पे कॉर्नर पे अपोजिट पार्क अच्छा वहीं सामने अच्छा होटल के सामने इसके मेरे पास और शॉट भी थे लेकिन ये था कि टाइम और उसकी वजह से आई चूज दिस शॉट्स ओनली If you want, I'll share the other set also. दिखाइए जी एक मिनट ऐसे लेके स्क्रीन पे उमराव साहब ने कुछ रिएक्ट नहीं किया हम उनको पसंद नहीं आई है तस्वीरें पसंद ये आई मैं देख रहा था मुझे तो नहीं मैं मजाक कर रहा हूँ क्योंकि मैं बिजनेस रिलेटेड और न्यूज रिलेटेड है उनको फीचर टाइप शायद अब एक दो पिक्चर्स हैं शायद उनको समझ में आएंगे दिस आई पुट 3-4 पिक्चर्स ऑन चाइल्ड ये कहाँ की है नारंग साहब ये दिल्ली की है जी दिल्ली के एक बस स्टैंड के बाहर है ये इट्स नियर यू कैन से पशकुइया रोड बेसिकली न्यूज कैमरामैन को हर वक्त रेडी रहना चाहिए अपने कैमरे के साथ तो दैट्स अ इशू वेयर आई सीन इट आई स्टॉप माय कार एंड इमीडिएटली क्लिक द पिक्चर दिस इसमें मैंने दो आर्टिकल जोड़े हैं पीछे रावणा एंड हनुमान फ्यूजेस बन रही है वही रावणा और मतलब चिल्ड्रंस के डिफरेंट पार्ट्स वही अर्निंग का भी है और दूसरा भी है कि कैसे वो हेल्प करते हैं फैमिली में तो आपका जितना भी काम हम देख रहे हैं बेसिकली ज्यादातर दिल्ली वाले काम है नहीं इसमें अभी आएगा बाहर का है अभी है क्योंकि बिकॉज टाइम टाइमिंग की शॉर्टेज दिस वन इन यूपी समवेयर आई बीन क्रॉस आगरा सम विलेज तो उसके फेस पे आप देखेंगे कि उसके फेस के एक्सप्रेशन और छोटे भाई को भी उठा के इज अ सो स्टार्टेड बेसिकली ना कि इसे मतलब ये क्या होने जा रहा है हां ये वो नागा साधु वाला सीन आ गया कि मेरा भी पिक्चर खींच दो This one is from Leh. Some festival was there, so I can go be in there. तो किसी फोटो जर्नलिस्ट को बेसिकली मतलब किस हद तक प्रिपेयर रहना चाहिए मेंटली भी और विद इक्विपमेंट भी बेसिकली मतलब बेसिकली उसको मेंटली तो प्रिपेयर रहना चाहिए किसी टाइम भी कुछ शॉट जो है लाइक आई से कहीं भी मिल सकता है लेकिन उसको दो तीन चीज याद रखना चाहिए कि बैकग्राउंड और उसके साथ अपना एक्सपोजर जो है करेक्ट हो उस समय वाइट बैलेंस वगैरह क्योंकि अब डिजिटल है तो वाइट बैलेंस और बाकी पहले तो फिल्म में होता था स्पीड वगैरह का होता था तो इसमें
उसको हर चीज में मिलती है, दो तीन चीजों में तो बहुत जरूरी चाहिए कि एंगल और बैकग्राउंड क्या आ रहा है उस सब्जेक्ट के साथ, कितना उसको जोड़ना है। अगर उसके साथ पिक्चर क्लिक हो गई, उसके साथ अच्छा पिक्चर है, अगर उसको वो एडिट करते वक्त ढंग से नहीं कर पाता तो एक अच्छा पिक्चर भी उसका किल हो जाता है। अगर उसको बस पिक्चर है और उसको एडिट करते वक्त थोड़ा सा उसको, मैं जो यंग जनरेशन को भी यही कहूँगा, एडिट करने से पहले उसको थोड़ा सा सोचें, उसके बाद 5-10 मिनट प्ले करें उस पिक्चर के साथ कि कैसे उसको एडिट करके उसको मैंने पिक्चर को निकालना है अपने सब्जेक्ट को। कई बार सब्जेक्ट के चक्कर में ऑब्जेक्ट ज़्यादा बार कर देते हैं तो प्रॉब्लम होती है। विनय आप भी कुछ ना कुछ, राजस्थान का है, अर्ली मॉर्निंग आई बीन देयर, सो ऐसे कैमरा निकाल के बाहर चला गया था तो लेबरर्स का जो बच्चे हैं वो बैठे हैं। दिस इज अगेन, आप थोड़ा गौर से देखेंगे तो कि लाइफ के दिल्ली की लाइफ मतलब कैसे है, नॉट एवरीवन उसे एंड द पब्लिश इवन आई क्लिक लिटिल बिट वीडियो आल्सो फॉर दैट। अच्छा, आगे जाकर मैं 2-3 लोग अलग अलग लेके जा रहे थे ऐसे बच्चों को गर्मी के दिनों में। ये दिल्ली है ऑफ कोर्स, हाँ जी, दिस वन इन बिहार। अच्छा, मोतिहारी और सम प्लेस आई बीन टू देयर, बेगूसराय और मोतिहारी, मतलब फोन का बच्चा कैसे भी है लेकिन उसको फोन, मोबाइल फोन के ऊपर था मेन टॉपिक। इसको मैं इतनी खूबसूरती से, दिस वन इज द नियर जुमरी चलाई है, नेक्स्ट पिक्चर यहाँ माइनिंग बैन हो गया था। अच्छा। माइनिंग बैन है जुमरी चलाई है और बिहार बॉर्डर के पास है ये, तो लोग बॉर्डर पे आके इधर से उधर आके इधर चाइल्ड हेल्प कर रही है उसकी, तो आई डोंट वांट टू शो आवर फेस कितना वो उस बच्चे में वो है, तो आई शो दिस की गर्ल चाइल्ड है और उसको रिफ्लेक्शन में कवर करने की कोशिश की है। एंड फ्यू पिक्चर्स माय पब्लिक मतलब एग्जिबिट बाय आवर एसोसिएशन है उसके यहाँ, तो हम लोग उसमें भी एग्जिबिट करते हैं। तो दिस वन हार्डली आई सेंड द थिंग्स लिटिल बिट टाइम की वजह से। So yeah, so now Sunil Saab can share, and after that I'll post the questions that we are getting from people. तो उमराव साहब का काम शुरू की। अब वो सर फोन करें। जी। Should I show what you call Kumbh or Bastar? दोनों चीजें देखेंगे साहब, देखेंगे। दिस इज अबाउट कुंभ एंड दिस इज 2012 एंड आई हेल्ड अ एग्जीबिशन एंड ऑल, आई हैड अ बिग कैनवस प्रिंट्स ऑफ 2x3 feet एंड ऑल, एंड सो जस्ट शो यू सम फोटोग्राफ्स ऑफ द कुंभ, यू नो इसको बड़ा करने के लिए दिख रहा है सर? जी जी बिल्कुल। दिस इज वन ओनली वन फोटोग्राफ विच आई क्लिक्ड going to the Naga bathing, otherwise I didn't go there inside, and it was sunrise and the sun was above it and he was performing to the camera. There are hundreds of cameras out this side, and you can see one camera, that's why I framed this camera there also, I didn't chop it off for whatever the quality, and for whatever reason. So the basically the mood, you know, and the way they perform to the camera, and this Trishul is just jo tha na lohe ka nahi hai uska hai designer hai, which you can pick it up. Another one is, I don't know how to play it one by one. I can think so. You see this? This is one of the aarties which I held in the night in front of the Ganga. So I took a creative shot of it in terms of that. And this is one of the kum shots where, you know, very rare shots. After rain, I got it. This is Yamuna and this is Ganga. You can see the separate colors also, and the screen, you know, with that backdrop, you get the color schemes and all in terms of it. So it's very rare you get in winters, you can see the separate water, you know. And this is the scene and the span bridge is there. So it's taken from across with a zoom lens, you know, and then I got it in terms of that.
It's another one of my beautiful shots. Earlier, Nagas used to travel in horses. Now they have the car and this. This is after taking out the Shahi Jaloos. I don't take much of shots in Shahi. So post Shahi, I got the horse, the elements, you know, the interesting element of colors, in which way it's a document in terms of, you know, since I work on a lot of colors, line and pattern. This is another shot I got in one of the tents, frame within frame, you know. Beautiful. Type of stuff. Because they use a lot of polythene, you know, and using polythene gives a lot of color to the frames, you know. And this is one of the Shahi Jaloos, which I took normally from low angle with flowers and to make it more esoteric, putting a low angle, you know, and gives you another type of stuff. This is normal Sangam, which I was talking about, sunsets and other things, you know. So if you are ready to spend a lot of time in Sangam, you can get a lot of beautiful shots, you know, in terms of frame and compositions. And so you can see as Goa is beautiful as Goa. You don't need to travel to Goa so much often to spend. This is another shot where the bridges are there, famous bridges. But this after rain, it was a lot of clarity. Those kum, the physical infrastructure, bridges, rang, the color, it gives a good feeling because mostly they are held in winter, so haze bahut rehta hai, itni clarity photograph milti nahi hai. So jab itni clear mil jati hai to bada aanandit mehsoos karta. This is another shot which is of construction of a kum ka jo pura paraphernalia hota hai, tents bante hain bade bade, to usko just construction ke samay mujhe sunset mein mil gaya tha. Just to show the size of the tent, the human form are there and the color is there, and that, you know, just simple. My compositions are very simple. I don't This is another kum in the night with tree in foreground to fill the negative space. I use that in to kum ka wo hota hai, usse ek mood alag prakar ka aata hai. So you will get to see a lot of things which ye hai jo saris ka play hota hai, color schemes ka, line pattern ka. Maine बड़ा आई जस्ट कैप्चर्ड इट दैट ड्यूरिंग वन ऑफ द बेथिंग डेज. तो कलर्स को यूज करना साड़ी का, रंग का, उससे एक रोचकता बढ़ जाती है. सो इट गिव्स यू, सो आई एम नॉट डूइंग द प्रेस टाइप ऑफ फोटोग्राफी नहीं कर रहे हैं. जस्ट अनदर वन विच सेज लाइन एंड पैटर्न्स जो होता है, इनके सेंट्रल पूजा घर होता है तो उसमें घंटे लगे रहते हैं और होता, तो उसको कलर्स को, पैटर्न को मैंने कैप्चर किया है, ब्राइट स्ट्रॉन्ग कलर्स गिविंग अनदर मूड ऑफ इट. बहुत अच्छा. दिस इज अनदर चिल्ड्रन को जो यूज करते हैं एज अ प्रॉप, दे वेरी नाइस करते हैं. आई यूज्ड इट इन, आई डिडंट यूज इट इन क्लोजअप, आई यूज्ड इन लॉन्गर शॉट टू गेट द मूड ऑफ इट. एंड दिस इज बिफोर दे गो फॉर द बिजनेस, यू नो, व्हेन सर वाज सेइंग बिजनेस लाइन के जो बिजनेस, बिफोर दे गो फॉर द बिजनेस दे आर प्रिपेयरिंग द स्ट्रेटजी. That is the how to go about what you're going to do and what not before they start off there. This is my favorite shot which I took. I don't know if you can see it full frame. Mein hai ki nahi? This takriban is a single shot, but it looks like it is stitched from here. And the reality part of it is that kum ka jo chamak dhamak hoti hai, upar se niche ye sab cheethad hoti hai, sir. That is a gloss which we show and practice is that. So ye tent ko prepare kar rahi thi woman and this guy was carrying the mattresses. I took it from over the bridge, high angle shot. And symbolically, any, I can talk hours on this, why it is important. Do patches work hai, jo hai. To chamak dhamak banate hain, par kahin na kahin hamare andar wo bahut tootan aur galan hai, jisko we need to change as a society. Yeah. As into society. There's a lot of symbolicness in Islam. To usko, और ये रंग आ जाने से इसको बड़ा अच्छा सा आ गया. एंड इट्स नेचुरली कंपोज्ड फोटो. दिस वुमन इज रिपेयरिंग इट ऑन द थिंग. आई फाइंड दिस वन ऑफ माय फेवरेट शॉट्स. ये है शाम का वक्त, मूड व्हिच यू कैप्चर अगेंस्ट लाइट, यू नो, सिल्वर शॉट जिसे कहते हैं, नहाने से पहले. एंड दीस पीपल हैड कम जस्ट ऑन द जीप, यू नो, रात के समय था, मैं खड़ा था. दे केम एंड दे जस्ट टुक आउट द क्लोज एंड वेंट टू बेथ, यू नो, एंड इट वाज अगेंस्ट that neon lights and also I took it as a silver. Mujhe acha mood laga, just because of the mood, you know, I just got that. This is one of the Audeshanand
जूना काड़ा के महान थे नो एंड ही इज अ गुड परफॉर्मर टू द कैमरा आल्सो इफ ही सीज कैमरा ही परफॉर्म्स वेल बट आई टेक इट आउट ब्यूटीफुली इन टर्म्स ऑफ हिज शॉट इसको मैं लेके अगेन सन सिल्वर क्योंकि हम लोग वी डोंट हैव सो मच एक्सेस एज अ फोटोग्राफर आई एम वेरी लेमैन मैं वो साधारण आदमी की तरह काम करता हूं तो मेरे अंदर तक जाने का ना इंट्रोडक्शन करने दिस इज वन ब्यूटीफुल शॉट व्हिच आई यूज्ड एज अ थिंग ऑफ द नागा विदाउट बीइंग निडिटी को दिखाए बिना मतलब द शॉट इज मच मोर लॉन्गर शॉट बट आई क्रॉप्ड इट अप बट इट गिव्स यू द ऑल द एक्सप्रेशंस यू सी ऑन द फेसेस यू नो लुक एट इट इट्स वेरी पैनोरामिक एंड द चाइल्ड आई एंड इक्वल ट्राइंगल यू सी इट्स कंपोजिशनली इट्स ब्यूटीफुल शॉट यू नो एंड आई डिड इट ब्लैक एंड व्हाइट एंड टू डू अ गिमिक आई डिड द फ्लावर्स इन ऑरेंज I used it as a poster, you know, in terms of it. And but even in the color also, it was like gray, you know, they are painted gray. But the expressions on each era, you can see it's a very canvas. And the child, you know, new Naga, who's been initiated into the fold after bathing there. So I don't use nudity and all. I avoid it. I don't even celebrate it in terms of it. This is another Naga which I took in the city when they take out the Jalus, you know, high angle shot with their... East Dev, you know, that's in Daraganj. Close-ups you can use, very simple close-ups. This has a very big story, but I will not tell. It's a long story. But definitely it is. He had come to see Pilot Baba's ashram because Pilot Baba builds a big ashram. And he was talking about the economics and he was praying in the background. So, mala jap bhi raha tha. So, I took his mala japne ka wo liya and close up. So, it color scheme line mein thoda sa interesting frame ban jata. This is another which we say that jo miss karte hain press photography vagera mein. Ye Sangam ka shot hai. Dikh raha hai ki nahi aap logo ko? Ji, ji. Haan? So, you can see the lighting and after rain ke baad cloud aur wo bilkul ek scenic elements aa jate hain jo beautiful. So, it's a composition. I used it as my brochure cover for it. तो एक कुंभ की एक दूसरी इमेज भी जो मिस करते हैं हम लोग दिस इज वुमन अखाड़ा जो होता है नहीं माई का अखाड़ा जूना अखाड़ा का जी जी आई जस्ट दैट इवन नागास डोंट नो मेन आर नॉट देयर वुमन आल्सो देयर डेकोरेशन द फेसेस दैट आई टुक वन ट्रॉली इन टर्म्स ऑफ एक छोटा सा इसमें मैं थोड़ा सा दो दो फ्रेम दिखाना चाहूंगा दिस इज कैन यू सी दिस This is संगम बहुत खूब जी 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 और ये उस समय है जब लू चलती है अच्छा और जब लू चलती है तो वैसे होता है तो हवा चलती है तो दूर से मैंने लिया था एंड इट इज टेकन फ्रॉम D40 व्हिच इज अ वेरी बेसिक एंट्री लेवल कैमरा यू नो बट आई हैड एग्जीबिशन प्रिंट ऑफ वेरी 2x3 लार्ज कोई दिक्कत नहीं आया तो ये मिथ है कि आप 5 megapixel के कैमरा से एग्जीबिशन प्रिंट फाइन आर्ट प्रिंट हां वो मिथ्स हैं सब दिस इज यू कैन सी द लुक क्वालिटी एंड हेज लुक्स लाइक अ पेंटिंग मैंने वर्क किया है थोड़ा सा बट देन अदरवाइज यू विल गेट इट द सेम डे आई टुक दिस शॉट आल्सो ऑफ नागास गोइंग सॉरी साधुज आफ्टर बेथिंग रिटर्निंग ऑन सैंड सो इट डजंट लुक लाइक संगम बट देन यू इफ यू आर लुकिंग एट डिफरेंट एंड दीस वर द क्लोज अप्स ऑफ द पीपल हु हैड द बाथ आफ्टर बाथ द एक्सप्रेशंस व्हाट आर देयर You know, after having that bath on the auspicious day, you know, one, two, I made a series of it, 7-8 in the exhibition I had put up of the bath. This all after coming out of bath and then just then when they are wiping themselves, I took it against light, natural light. I didn't have a flash. This is another Naga which is waiting. I use the backdrop, you know, like a Rashomon ki film ki tarah the bag mein. फोटो का जो होता है रिफ्लेक्शन है दिस इज अनदर ये जो हम लोग देखते हैं अचंभित वाला चीजें बट आई डोंट सब्सक्राइब टू दिस टाइप ऑफ व्यू दिस इज यूज ऑफ लाइन एंड पैटर्न एंड सार को क्या कहते हैं इंग्लिश में बुल सो इट्स नॉट दैट ओनली नागाज एग्जिस्ट देयर बुल्स आर आल्सो देयर एंड दीज आर लॉट ऑफ पॉलिथीन इज बीन यूज्ड सो देयर इज लॉट ऑफ कलर्स यू नो एंड पीपल हैव नो पॉलिथीन देन दे यूज अ सारी So I use this line and pattern to get this type of mood, you know, on a foggy day in Sangam. That is the same shot which I sorry that repeat ho gaya. I'm very sorry. This is again that same they carry. This is again now that
Narang Sahib would say that earlier they used to carry the jal and all in the lota and iron, pital ke bartan vagaira. Now it has become all plastic, you know, cherry cane and everything. So getting this type of lota where people with come with a lot of asta in ghar mein, they collect the Ganga jal and pavitra jal likha hua and that. So you get that type of image. It is, this reminds of, you know, kum, plush and everything. This is another type of lota. So you can do lota and chera also a lot, you know. Faces. Jitne prakar ke lote, utne prakar ke faces you can get from that. I'm just finishing it off. This is an elephant high angle shot, you know. Mobile had come by 2012. So, Jaluz ke naga ko high angle se lene se line and pattern leka laga jata hai. Ye agar oot ke saath hai, usme sab oot, ghoda, sab use karte hai. This is another series I did at Dotmore. So, post bathing ka jo मूड होता है शरीर से भाप निकलती है और यू नो आफ्टर बेथिंग दैट यू हैव अ वेरी डिफरेंट टाइप ऑफ फीलिंग सो आई हैड अ सीरीज ऑफ 10 15 इमेजेस लाइक दिस यू नो व्हिच आई डिडंट यूज एंड दिस इज ओल्ड स्टाइल ऑफ पेंटिंग यू नो व्हिच दे यूज एट कार्ड्स यू नो संत इज देयर एंड देन जलूस दे यूज दैट सो लाइन एंड कलर पैटर्न आई यूज दैट सो आई कैन आई कम बैक हाउ डू आई कम बैक आई जस्ट हैव टू चेक आउट I didn't allow anybody to speak, so sorry. But description tha. So this one kum work, which I did an exhibition of it. So some prints which I put out there. So Vinay, that was wonderful, sir. Now there are some questions from our students. So Javed sir, what I'll do, I'll flash those questions one by one on screen, so then you can ask them on behalf of our students, right? Mm-hmm. So I'll start it. Naam bhi aayega student ka. ये सवाल है वैष्णवी पाल हैं student. How crucial is it for a photographer to connect with their subjects in order to capture their true essence? बहुत अच्छा खूबसूरत सवाल है तो लेकिन ये सवाल मेरे ख्याल में आप दोनों साहिबान से है शायद तो पहले उमराव साहब आप जवाब दीजिए उसके बाद मेरे ख्याल में नारंग साहब if you are to capture the spirit of as a visual artist how do you connect with yourself to capture the essence connect, then you have to spend a lot of time there. You have to be comfortable with the location. You have to be comfortable with the subject. So you cannot just go and point a camera at his mouth and start clicking it. That's not the way. If you spend half an hour loitering around him and then you click, you'll get a better spontaneous photograph. Patience chahiye basically. Yeah, wo patience chahiye and that to connect, how it will come, you'll realize it while going to the thing. When they will be comfortable to pose front of you. Like, people, when I went to Bastar, I was clicking, so people were avoiding me initially. But I stayed for half an hour, 1 hour there, loitering around in their spaces and all. Soon, there, everybody was emoting to me, you know. And then some people also called me, Hamara bhi le lo bhai, why you're missing me out? And they would give a good, nice postures. I would have shown you the close-up, so beautiful close-up, massively close-up. And it looks like it's, you know, I posed them or performed them, nothing. It's just a kit lens of Canon 5D 2470 ka. 4.2 क्या उसका उसमें ब्यूटीफुल आ जाता है बट लाइट अच्छी थी समय अच्छा था तो कनेक्ट के लिए आपको टाइम देना जितनी देर आप फोटोग्राफी में फोटो खींचते हैं उससे 10 गुना ज्यादा टाइम आप वहां स्पेंड करिए एंड देन यू डिसाइड टू क्लिक यू विल गेट मच मोर बेटर कनेक्ट आई थिंक अच्छा मैं एग्री विद ये सवाल जो है ये जो नारंग साहब करते हैं फोटो जर्नलिस्ट ये बिल्कुल एग्जैक्टली ऑपोजिट है उनका काम वहाँ पेशेंस का काम ही नहीं है बेसिकली वहाँ तो इस पर ऑफ द मोमेंट आई एम नॉट इन द मोमेंट बिजनेस आई एम बेसिकली उसको भी पेशेंस चाहिए पेशेंस चाहिए कि आपको एक फिगर के लिए तो पेशेंस तो बहुत जरूरी है आपके प्रोफेशन में पेशेंस के साथ पैशन चाहिए पैशन और पेशेंस दोनों ही चाहिए ठीक है सम टाइम न्यूज़ में इफ यू मिस द मिस लेकिन बाकी अगर फीचर फोटोग्राफी या वैसे आपने थोड़ा डिफरेंट कुछ करना है जी, उसमें पेशेंस चाहिए आपको पेशेंस भी चाहिए आपका पेशेंस में कितना पेशेंस है वो है साथ में जी, जी।
दूसरा सवाल हमारे पास है रश्मि जयारा, व्हाट इज वन थिंग यू विश यू न्यू व्हेन यू स्टार्टेड टेकिंग फोटोज। ये मेरे हिसाब से सवाल थोड़ा एम्बिगुअस है, लेकिन अगर आप साहिबान समझ गए हों, व्हाट इज द वन थिंग यू विश यू न्यू व्हेन यू स्टार्टेड टेकिंग फोटोज। अब अगर सवाल समझ में आता हो तो हुजूर इसका जवाब दे दीजिए। We are always learning, so अभी complete होते नहीं है, and now the world has changed so much that you have to every day learn and learn new things. Now the photography is not like that. Earlier you learned one thing and you survived for 10 years. Now the technology changes so fast that you have to change very very quickly. So learning and learning exercises very much. So you are never completely prepared for taking one. Honestly, I started photograph very late. You know, after I was doing videography and I was doing that type of, it used to, documentaries and all used to take time, money and everything. So I got just bored, you know, and photographs looked me easier to document and easier to click and share. And the Facebook had come, and so picture sharing was easy and likes and, you know, that type of thing. All that metrics started working. So I started clicking and then I picked up, because you had the eye, you have to prepare your eye. Even for clicking kumbh, which is 2012, I had seen 18 wala kumbh bhi aur 2002 wala bhi. Haridwar wala bhi beech mein dekha without clicking, you know. I just travel, watch, talk. My friends used to click. I never clicked. First time I clicked in 2012. So if you have that experiential component and eye, then when you go, then you have a very matured look at issues. So you have to prepare your eye for things, what you want to do. Narak sahab, aap kis tarah interpret karenge? Fir dusra sawal hai, iske baad hamare paas ek within minutes main explain karta hu. My photo editors or almost 25 years back, he told me ki whenever you free, go same places where you been to there with a camera, without camera, and then you realize ki what was the picture, what you want to click and how they make you bring out that things to for the public. So wo usme aapko karna padega. Maine jo Rao sahab ne bola, main unse agree hu is baat mein. ठीक है, निशिता कॉल, ये इनका सवाल है, व्हाट इज द फोटो एडिटिंग प्रोसेसिंग प्रोसेस लाइक, व्हाट ऑल डू यू डू, व्हाट ऑल डू यू कीप इन माइंड व्हाइल एडिटिंग फोटोज फॉर डिफरेंट मीडियम्स। तो ये मेरे ख्याल में पोस्ट प्रोसेसिंग बेसिकली, नॉर्मली जैसे हम आजकल फैशन है कि मतलब एक कोई भी पिक्चर हम शूट लें तो हमें कुछ ना कुछ करना है उसमें, बिकॉज फोटोशॉप एग्जिस्ट। मेरे ख्याल में उस कॉन्टेक्स्ट में ही सवाल है, तो इसका जवाब उमराव साहब। आई यूज फोटो एडिटिंग, बट यू हैव टू बी वेरी केयरफुल दैट यू डोंट क्रॉस द लिमिट्स इन सम्स दैट फोटो स्टार्ट्स लुकिंग अननेचुरल अबाउट। बिल्कुल जी, देयर आर लॉट ऑफ फ्री सॉफ्टवेयर्स वी कैन यूज, एंड स्पेशली फॉर सोशल मीडिया पोस्ट देयर आर लॉट, एंड अगर मोबाइल में ले रहे हैं तो इफ यू आर यूजिंग दोस फिल्टर्स एंड ऑल, समटाइम्स इट हेल्प्स अ लॉट टू एग्रीगेट योर कम्युनिकेटेबिलिटी ऑफ योर फोटोग्राफ। सो आई डोंट शाई अवे फ्रॉम एडिटिंग, बट आई डोंट डू दैट टाइप ऑफ एडिटिंग व्हिच यू नो मैन्युफैक्चरिंग टाइप वाला नहीं करता हूं। आई वेरी सिंपल इन माय अप्रोच, सो आई ग्लॉस ओवर बेसिकली। नारंग साहब आप करते हैं? सर हमें तो बिल्कुल, हमें तो इवन फोटो एडोबी फोटोशॉप भी अलाउ नहीं है। कुछ छेड़ा खाने नहीं कर सकते, जस्ट उसको क्वालिटी शार्पनेस और बाकी चीजों में थोड़ा ठीक करने के लिए। अदरवाइज वी यू सी द पिक्चर वाजपेयी जी एंड अदर्स इवन द पब्लिश पिक्चर लाइक दिस, व्हाट इज द रियलिटी, माइनर ट्वीकिंग बेसिकली, माइनर वेरी माइनर। और एडिटिंग का जो इन्होंने बोला, एडिटिंग ब्राइटनेस वो थोड़ा बहुत करते हैं, बाकी एडिटिंग का जो बोला इन्होंने, एडिटिंग पिक्चर को एडिटिंग करना, क्रॉपिंग करना इज डिफरेंट थिंग एंड बाकी एडिटिंग करना इज अ डिफरेंट थिंग। क्रॉप करके उसको पिक्चर को निकाल के लेके आना, दैट्स अ डिफरेंट थिंग। बट यू कैन इन फाइन आर्ट फोटोग्राफी यू कैन डू लॉट ऑफ मैनिपुलेशंस, फाइन आर्ट फोटोग्राफी इफ यू वांट यू कैन डू लॉट ऑफ क्रिएटिविटी एंड इट इज एक्सेप्टेड। सो डोंट आवर आवर न्यूज़पेपर, नो आवर न्यूज़पेपर नॉट अलाउइंग दिस, न्यूज़पेपर मैन आई थिंक एक और सवाल आ गया है, आवेग चाहर,
Sir, when you go out to shoot, do you take any other essential items other than a camera and lenses? Interesting सवाल है. खाने पीने का सामान बाकी थोड़ी बहुत होनी चाहिए. मालूम नहीं आप कहाँ जा रहे हैं, कैसे. पानी तो कम से कम होता ही है. पानी छोड़ छोड़ थोड़ा सा वाटर बॉटल एंड थोड़ा सा खाने का होना चाहिए, जिस तरीके का आपको पसंद है. कि आपको कभी कभी 5-6 घंटे भी लग सकते हैं एक असाइनमेंट पे, ज्यादा भी लग सकते हैं. अपने गर्मी हिसाब से है, उस हिसाब से. जी जी. से अगला सवाल है अनिकेत राज दुबे. कैन वी से दैट ए गुड फोटोग्राफर कैन बी ए गुड सिनेमाटोग्राफर, व्हाट आर योर थॉट्स? बिल्कुल भाई, कैमरे से तो कहानी शुरू होती है सिनेमाटोग्राफी की. तो ये इनका सवाल है. उमराव साहब, आपने फिल्में शूट की हैं, मतलब वीडियो बनाए हैं, डॉक्यूमेंट्रीज. सी, कैमरे का रोल इट्स वेरी एसेंशियल टू बी अ गुड फोटो. इफ यू डू नॉट नो फोटोग्राफिक एलिमेंट्स ऑफ कंपोजिशन, कलर, एवरीथिंग, यू नो, यू कैन नॉट बी अ गुड सिनेमेटोग्राफर. मैं कल भी परसों भी क्लास में शायद बता रहा था अपनी जामिया में किसी को कि जितने बड़े फिल्म मेकर्स हुए हैं दुनिया में, उनमें एक चीज कॉमन रही है, दे हैव ऑलवेज बीन गुड फोटोग्राफर्स. उसके बिना नहीं हो सकता. उसका उसके बिना नहीं हो सकता. कम्युनिकेबिलिटी आपकी फोटोग्राफी सिनेमेटोग्राफी में कैमरा बेसिक प्रिंसिपल्स ऑफ इमेज, वो मूविंग इमेजेस दे रहा है आपको. हाँ, तो उसके लिए वो कोर है, उसके बिना आप बच नहीं सकते. आई डोंट थिंक सो एनीबॉडी कैन क्लेम दैट आई एम अ गुड सिनेमेटोग्राफर विदाउट नोइंग द प्रिंसिपल्स ऑफ शटर अपर्चर ऑफ कंपोजिशंस ऑफ कलर ऑफ कंपोजिशन. आई कैन नॉट बिलीव इट. एक सवाल और है हमारे पास अभी, और सौम्या जी पटनायक ये पूछते हैं कि हाउ इज इंडिया डिफरेंट फ्रॉम व्हाट वी शूट एंड व्हाट फॉरेनर्स शूट. इंटरेस्टिंग सवाल है, बहुत इंटेलिजेंट सवाल है. पर्सपेक्टिव का डिफरेंस बेसिकली, उसके बारे में शायद ये बताइए नारंग साहब. तो बल्कि उमराव साहब आपने बताया था वो फॉरेनर्स वर्सेस इंडियंस वाला. सेम आंसर है उसका कि बेसिकली उनकी थॉट और उनकी थिंकिंग अलग है. हम मैन बिहाइंड द कैमरा क्या सोचता है उस समय, दैट्स आल्सो डिपेंड ऑन द थिंग. अगर मैन बिहाइंड द कैमरा उसको किस एंगल से सोचता है, फोर लोग चार लोग खड़े हैं एक ही पिक्चर लेने के लिए, जैसे उमराव साहब ने दिखाया अभी फ्रेम में, उसका जो एंगल का फेस है उसकी तरफ है, लेकिन उमराव साहब ने उसको कैमरे को लेके साथ में सब्जेक्ट को लिया है. तो ये डिपेंड करता है कि उनकी फॉरनर्स की क्या सोच उस सब्जेक्ट को लेके, हमारी सोच क्या है. दैट्स आर ओनली डिफरेंस आई थिंक. उमराव साहब, ऐसा नहीं है कि नज़र जो होती है वो जरूरी नहीं इंडियन की इंडियन हो, वो फॉरनर नज़र भी हो सकती है. क्योंकि हम ज़्यादातर इमेजेस जो कंज्यूम कर रहे हैं, जिसे हम कहते हैं गुड इमेजेस, वो फॉरनर जैसे इंडिया को देखता है. इंडियंस कैसे इंडिया को देखते हैं, तो अगर आप अफगानिस्तान के बारे में देखेंगे तो वहाँ पर जितना भी कवरेज हो रहा है वो फॉरनर फोटोग्राफर्स कर रहे हैं. तो अफगानिस्तान को हम कैसे देखते हैं, हम जैसे फॉरनर्स देखते हैं वैसे देखते हैं. तो अगर हम जाएंगे तो हम वैसे ही खींचेंगे जैसे वो देखते हैं. हमारा, हम तो पड़ोसी हैं, हमको अलग तरीके से देखना है उस चीजों को. तो ये उसके लिए आपको नजर डेवलप करनी पड़ती है, आपकी कल्चरल सेंसिबिलिटीज वर्क करती हैं, आपको मुद्दों को देखना होता है, आपको ये चीजें. फॉरनर रंग में चला जाता है, पगड़ी के किस तरह से कितने घुमाव में पगड़ी बंधी, उसी में इज इंजॉइंग प्लेजर. मुझे नहीं प्लेजर आता कितनी घुमाए, मेरे लिए नेचुरल है इतनी पगड़ी बांधी जाती है. उसको अच्छा लगता है रंग में, नंगा शरीर चमका हुआ. अब वो तो गंगा किनारे आधे लोग नंगे ही रहते हैं, इतनी धूप होती है कि चड्डी बनियान पहन के लंगोटी पहन के नाव चलाते हैं, दैट्स फाइन. सो वो आपको डेवलप करना पड़ेगा अपनी सेंसिबिलिटीज. ये सेंसिबिलिटीज आते हैं पढ़ने लिखने घूमने ट्रेवल करने. एक और सवाल है हमारे पास सर्वेश त्रिपाठी साहब. अच्छा, प्रोफेसर त्रिपाठी हमारे. इट वुड बी अ प्लेजर इफ जावेद, अच्छा मी, कैन एग्जिबिट सम ऑफ हिज क्लिक्स ऑफ डिलीशियस क्विजीन्स. अच्छा, मैं मतलब बहुत ज़्यादा कमर्शियल फोटोग्राफी, बहुत ज़्यादा क्या, मैं तो कमर्शियल करता ही नहीं है 95 के बाद से, बट आई एम मोर ऑफ ए फोटोग्राफी टीचर. तो वो हमारे साथ ही हैं त्रिपाठी साहब. वो कुछ पिक्चर देखना चाह रहे हैं, आई डोंट रियली नो बेसिकली. दूसरा ये है कि जिस सिस्टम पे मैं बैठा हूँ इस वक्त, वो उसमें वो पिक्चर्स हैं ही नहीं. वो ज़्यादातर वो मोबाइल में बेसिकली. फोटोग्राफी के अलावा मुझे खाना बनाने का शौक है,
तो वो पिक्चर्स में शूट कर करके नॉर्मली वो सोशल मीडिया पे जो शेयर करता रहता हूँ बेसिकली। तो वो फरमाइश है, तो मैं माफ़ कीजिएगा त्रिपाठी साहब, फिर मैं आपको फिर किसी दिन सही। अब हमारे पास एक सवाल और है, निष्ठा कॉल। अच्छा हाँ, इनका दूसरा सवाल है भी, आउट ऑफ ऑल योर फोटोज विच वन इज योर फेवरेट एंड वाई। अब निष्ठा, ये सवाल किससे ये नहीं पता मुझे। अच्छा, दोनों से ही होगा जाहिर है। तो नारंग साहब, एक फोटो आप अपना फेवरेट बताइए, दिखाइए, और एक वो क्या कहते हैं उमराव साहब दिखा देंगे। Unfortunately, that photo not with me right अरे now, because that my hard disk has some problem. But I अच्छा covered that Kargil time. That I fraction of seconds के लिए एक गन से जब फायर होता है तो उसमें से थोड़ा फायर भी निकलता है, आग फ्रैक्शन और ऑफ धुआं सेकेंड, दोनों। आग और धुआं दोनों इकट्ठा होता है, वो कैप्चर किया था. दैट्स माई पिक्चर एंड सेकेंड योर वन फेवरेट पिक्चर वन। फेवरेट वन ऑफ द माई बेस्ट. आई नेवर थिंक ऑन दैट दैट टाइम व्हेन आई एम क्लिकिंग कि व्हाट्स कम आउट इन द फ्रेम एंड आप मल्टी बार उमराव साहब रगड़ा. बताइए, निष्ठा को बताइए, आपकी कौन सी तस्वीर जो है वो आपकी फेवरेट है, वो ये दिखा वो दीजिए तो उनको। कुंभ वाले में वो देखा है जो टेंट का है, एक तरफ वुमन है विच लुक्स लाइक अ ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफ बट देयर इज अ कलर इनटू इट आल्सो एंड देयर इज अ पर्सपेक्टिव इनटू इट एंड देयर इज सम स्टोरी बिहाइंड इट. आई लाइक दैट बिकॉज़ आई मुझे लगता लाइक है वो वेरी पिक्चर बहुत इनवॉल्वड टाइप ऑफ खूबसूरत पिक्चर. लगी आपकी उमराव साहब, जिसमें जहां वो टेंट ऊपर से बैठी हुई रिपेयर कर रही है वो हाँ लेडी, वही दैट और दैट एक पिक्चर आदमी सेम वो एक पिक्चर. गठड़ी लेके आ रहा है ऊपर, वो कलर्स लिख रहे हैं, वो आदमी दिख ही नहीं रहा है उसमें बेसिकली। वो इस हाँ तरीके से डोम स्ट्रक्चर सा बन गया उसका वो। वो थोड़ा सा पर्सपेक्टिव के हिसाब से, इनडायरेक्ट कम्युनिकेशन के हिसाब से सर्टन लेयर्ड वैल्यूज रहती है, तो वो थोड़ा सा फोटोग्राफ्स अच्छे थे. जस्ट ऑब्जेक्टिव कलर बिल्कुल डायरेक्ट वाली फोटोग्राफ हमको, मुझे व्यक्तिगत नहीं पसंद आती है, इसलिए मुझे वो फेवरेट लगती है उस सीरीज में. हमारा अब एक सवाल है, अनिकेत राज दुबे। हुज वर्क हैज इन्फ्लुएंस यू द मोस्ट, ये बताइए साहब, कि आपने मुझे किसी मुझे कंटेम्परेरी फोटोग्राफर्स में, या आपसे पहले, या अभी बाद में, या उसके अलावा सुनील इंटरनेशनल फोरा राणा में। का काम बहुत अच्छा लगा, द वे ही अप्रोच इश्यूज एंड अदर थिंग्स आई लाइक इट. अच्छा आई वॉच रघुवीर रघुवीर सिंह लॉट एंड मुझे रणवीर सिंह, आई आई कंज्यूम एवरीबडीज, इवन फेसबुक में जितने भी फोटोग्राफ्स आई फॉलो देम, आई वॉच देम, प्रशांत, एवरीबडी. आई आई एंजॉय इमेज, मुझे प्लेजर, इवन लेमैन इफ कोई अच्छी फोटोग्राफ होती है आई एंजॉय इट. आई से वो अच्छा लगता है, मतलब आई नारंग एम साहब आप जस्ट बताइए। पर्टिकुलर किसी का नाम लेना आई हैव वेरी डिफिकल्ट बिकॉज एवरी डे इट्स ज्यादातर सीन इवन आई लोग बहुत अच्छा काम नो कर रहे हैं, और आजकल या जो यंगस्टर्स हैं बहुत बेसिकली, मतलब मैं इवन बहुत डिजिटल के खुश बाद होता हूँ उन्हें देख। भी डिजिटल कैमरास वगैरह के साथ बहुत अच्छा है. एवरी डे यू सी नेक्स्ट डे डिफरेंट पिक्चर, इवन पुष्कर का ब्रिलियंट लास्ट टू इमेजेस बेसिकली, थ्री या यंग पुष्कर बॉयज का एंड लास्ट गर्ल्स आर डूइंग वेरी वेल एक्चुअली, मतलब वो गुड हमसे बेहतर कर रहे हैं उस स्टेज में जिसमें हम काम किया करते हैं, तो उस वेल. एज ग्रुप हम सोचते थे कि डाकू में जाना नहीं जाना है अंदर. में। एक सवाल और है, राहुल उमराव, एट व्हाट मोमेंट डू यू रियलाइज दैट फोटोग्राफी इज अ पीस ऑफ केक एंड यू वांट टू गो टू यू वांट टू गो ए स्टेप अहेड इन दिस फील्ड, बताइए सर। नहीं दोबारा पढ़ूं सवाल? नहीं नहीं इट्स ओके. स्ट्रीम पे है सर. आई बीन टू बद्रीनाथ केदारनाथ विद चाइल्डहुड अराउंड 10th से 11th क्लास विद माय पेरेंट्स. सो दैट टाइम सीन द ऑल द हिल्स एंड स्नो पीक्स, दैट टाइम दे कम्स विद इन माय माइंड कि या कुछ इनको कैप्चर करना चाहिए, कैसा करें, क्यों करें. सो दैट द स्टार्टिंग टाइम्स ऑफ माय After 10th of class, 10th class, that's it comes in my mind. उमराव साहब आप जवाब दीजिए, आप It's very basic हम kind of नाम question. हैं, आपके हम नाम हैं राहुल उमराव। Basically, you enjoy because the moment you start enjoying it, and for me, it is a very stress buster because I'm not making a livelihood. So for me, clicking a good photograph gives me a kick, you know. And it creatively fills my time, so I enjoy it for other purposes like that. That purpose it fulfills me, so I enjoy it. I'm thrilled at doing it while traveling, while when I have leisure, I enjoy it. So the question is that if you enjoy it, that is only the turning point. Until you enjoy it, you should keep doing it.
So for me, it's a very good stress buster. It's a very good stress buster for me to engage with issues, engage with locations, I share it with my with people, talk with people, keep open communication. का जो सवाल था उसका मतलब यही जवाब होना चाहिए था, ये जवाब है या नहीं है, बहरहाल जवाब तो दे दिया गया है। और फिलहाल अभी तो कोई दूसरा सवाल हमारे पास है नहीं। त्रिपाठी साहब का फिर सवाल है सुनील साहब से। सुनील जी, आई एस्पायर टू सी सम ऑफ योर बस्तर सीरीज बट अनफॉर्चुनेटली आई कुड नॉट, लेट इट बी फॉर द नेक्स्ट इवेंट। बस्तर के एक दो शॉट में ख्याल में आपने अच्छा भैया नहीं वो थे नहीं बेसिकली इसमें, बस्तर के शॉट देखना चाहते हैं त्रिपाठी साहब। अगली बात पार्टी जी हमारे देखते रहते हैं। इट्स अ नाइस सीरीज, आई डिडंट इवन एक्सपेक्ट दैट इट विल कम आउट लाइक द वे, बट आई शेयर्ड इट आफ्टर 10 इयर्स, सो इट वाज लाइंग इन माय हार्ड डिस्क एंड यू शेयर इट, सम टाइम योर वर्क यू डोंट इवन रियलाइज इट्स ऑफ सो इंपॉर्टेंस। फेसबुक हैज सोशल मीडिया हैज Now, Nida Fatma is back actually to ask us to get lost now. Itni der humne bakwas kar li sabne baith ke. No sir, no. It was actually a great session. Thank you sir. Chalo, my pleasure. Shukriya bahut bahut. So that's it. We are winding no, up. No sir. There is actually, one more question I believe. Okay. Manpreet Kang. Very acha observation hai basically. Okay. Oh, it's not a question, sorry. So on the behalf of Vanessa, the event coordinator, and the entire team of FPS, I want to thank our panelists for participating in this panel discussion and making the event a successful one. I would also like to thank our respected Vice Chancellor, Professor Dr. Mahesh Verma, and Directorate Student Welfare, Manpreet Kaur Kang. A big thanks to all the viewers for staying connected with us. Lastly, I would like to thank all the faculty coordinators and members of FPS. Without them, the event would not have been possible. Thank you. Thank you, sir. All the best. Thank you. Thank you.